नमस्कार दोस्तों। तो रोशनी इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, मेरे पास एक नया चीज़ आया है। ये बॉश कंपनी का ब्लूटूथ स्पीकर आया है। ठीक है। इसका देखिए, ये इसका मॉडल नंबर देखिए और ये कहाँ का है प्रोडक्ट है। देखिए, मेड इन मलेशिया का है। ठीक है। इसका वज़न जो है करीब 2 किलो या 2.5 किलो की, 2 किलो या 2.5 किलो होगा। ठीक है। इसका बहुत ज़्यादा वज़न है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये पानी में गिर गया था। ठीक है। पानी में गिरने के बाद जो है पानी में डूब गया था। और ये अभी देखिए, यहाँ पे जो है चार्जर का पॉइंट है, ऑक्स का पॉइंट है, और यहाँ पे सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, सर्विस बोल के लिखा हुआ है। ठीक है। यहाँ पे सारा बटन वगैरह है, पावर, ब्लूटूथ, ऑक्स, ये म्यूट, वॉल्यूम प्लस माइनस। ठीक है। और यहाँ पे सामने जो है, जिसमें भी कनेक्ट रहेगा यहाँ पे इंडिकेटर शो करने लगेगा, ऐसा कुछ इसमें है। ठीक है। तो इसको ऑन करके देखते हैं कि दोस्तों ये ऑन नहीं होता है। ठीक है। ये ऑन नहीं होता। इसमें इसमें एक एडाप्टर दिया गया है, ये वाला एडाप्टर है। ये एडाप्टर का वोल्टेज देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है एडाप्टर 1 एम्पियर का है और 17 वोल्ट इसमें लिखा हुआ है। देखिए, और ये बाहर से मंगाया गया, ये बाहर से लाया गया है। ठीक है। ये बाहर का सामान है। और बाहर का देखिए, ये मल्टी प्लग है। ये किस तरह का मल्टी प्लग है देखिए, इस यहाँ पे लिखा है यूरोप। ठीक है। यहाँ पे एक बटन दिया गया है, तो इसको ऐसे दबाने से ऐसे बन जाता है। ठीक है। और इसको हम ऐसे ऐसे प्रेस किया, तो इसको ऐसे लॉक कर दिया, ये फिटिंग हो गया। अब यहाँ पे भी और एक है, ये वाला देखिए, इस तरह का बन जाता है। ये जिस तरह का आपका प्लग पॉइंट है उस तरह का प्लग पॉइंट में ये चलेगा। ठीक है। ये बाहर का मल्टी प्लग है। और सामने इधर एक इंडिकेटर दिया गया है। ठीक है। ये मल्टी प्लग देखिए किस तरह का है। और यहाँ पे ये चार्जर जो है इस तरह से फिटिंग होता है। अभी इसमें जो है हम चार्ज में लगाएंगे, तो ये जब, ये हमारा तो इंडिया का है, इंडिया वाला ये वाला। ठीक है। इसको हम प्लग में लगाते हैं। प्लग में हमने लगा दिया, तो यहाँ पे जो है हमारा वोल्टेज कितना आ रहा है हम आपको दिखाते हैं। ये हमने मीटर को डीसी पे सेट किया और यहाँ पे देखते हैं। देखिए 17.13 वोल्ट इसमें से निकल रहा है। और इसको अभी इस इसमें लगा देंगे। ये हमने लगा दिया। ये जो चार्जर वाला इंडिकेटर है, इधर देखिए दोस्तों, इधर ये पर चार्ज जब भी होगा ये इंडिकेटर जो है ऐसे ऐसे ब्लिंक करते रहेगा। तो अभी तो हमने सिर्फ लाइन में दिया है, तो कुछ देर बाद ये थोड़ा सा चार्जिंग का जो इंडिकेटर है वो ब्लिंक करने लगेगा। अभी ये साथ साथ ब्लिंक नहीं करते हैं, थोड़ी देर बाद करते हैं। तो इसमें जो है एक प्रॉब्लम है, ये ऑन नहीं हो रहा। तो इसको हम पहले जो है खोल करके देखते हैं। और इसको खोलना कैसे है आपको दिखाते हैं। देखिए, इधर कोई भी स्क्रू नहीं है, कोई भी इसमें स्क्रू नहीं है। तो इसको खोला कैसे जाए, तो यहाँ पे जो रबर का पट्टी दिखाई दे रहा है, इस रबर के पट्टी में 2 स्क्रू लगाया गया है। यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, इधर एक स्क्रू है और जो है इस तरफ भी और एक स्क्रू है, ये वाला। तो पहले इसको हम इसका ढक्कन खोल लेते हैं। इसका बैटरी कैसा है आपको दिखाते हैं, किस तरह का बैटरी रहता है और किस तरह का अंदर सिस्टम रहता है आपको दिखाते हैं। पहले इसको ढक्कन इसका हटा देते हैं। तो स्क्रू जो है इसको थोड़ा संभाल के रखना होगा। इधर हमने रख दिया। ये देखिए, इधर पानी चला गया था, यहाँ से पानी इधर पूरा जा रखा है। तो इसको हम जो है
बैटरी चार्जिंग खोल देते हैं और इस कवर को जो है हमको खोलना होगा। किस तरह से कवर खोलते हैं आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, एक कवर इसका खुल गया है और देखिए अंदर में जो है इस तरह का है, ये इसका ऑफर है। तो इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं। इतना सुंदर बनाया है, ये ओरिजिनल सामान है। तो लगता ही ये इसका बैटरी है। तो इसको निकाल के देखते हैं। ये दो स्क्रू इसका इधर निकाल देते हैं। ये बैटरी का स्क्रू भी निकल गया। तो इसका बैटरी जो है निकलते हैं। देखिए दोस्तों, ये किस तरह का बैटरी है। इसका जो बैटरी पॉइंट है दोस्तों, इधर थोड़ा कचरा सा जमा है। इसको पहले हम साफ करेंगे और इधर का जो बैटरी का पॉइंट है, इधर में भी हमको साफ करना होगा। इसको जो है हम पहले इसका सर्किट जो है धीरे धीरे इसका सर्किट भी खोलेंगे, क्योंकि इधर पानी चला गया था दोस्तों। अंदर में बहुत सारा पानी है, मॉइस्चर जमा हो गया है। तो इसको पहले खोल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो स्क्रू जो है, ये दूसरी टाइप का स्क्रू है इधर। इसको भी खोल लेते हैं। यहाँ पे देखिए, ये 6 थ्रेड वाला स्क्रू है। इससे इसको खोलते हैं। ये रिपेयर होगा भी नहीं मुझे पता नहीं है, मैं पहले इसको खोल के देख लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये देखिए इधर ये फ्रंट का जो कवर है ये भी निकल गया। इसको भी साइड कर देते हैं। तो अभी बचा है ये जो ये जो कवर है, ये हमारा अभी ये बचा है। तो यहाँ पे देखते कोई स्क्रू है क्या। कोई भी स्क्रू नहीं है। इसको जो है पूरी तरह सील किया हुआ है। इधर में स्क्रू है, देखिए यहाँ पे स्क्रू है और यहाँ पे भी होना चाहिए। ये दोनों स्क्रू हमको खोलना पड़ेगा। दोस्तों ये नया चीज़ है और ये वीडियो थोड़ा आज अच्छा होने वाला है। देखिए इधर भी और एक दो दो स्क्रू है। ये देखिए कितना सारा स्पीकर है इधर, बहुत सारा स्पीकर लगा हुआ है, छोटा छोटा। इधर 4 स्पीकर है इधर। इधर में लगता है ब्लूटूथ का एंटीना है, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम ओपन करते हैं। और ओपन करने के लिए यहाँ पे जितना सारा स्पीकर का जो स्क्रू है, सारा स्क्रू हमको एक एक करके खोलना पड़ेगा। ऑलरेडी काम किया है इसमें। इसका बेल्ट निकल गया। या फिर ये देखिए, ये दो ही इसमें सर्किट है, दो ही सर्किट है इसमें। इसका सर्किट को निकाल लेते हैं। ये देखिए, इसको जो है हम बढ़िया करके साफ करेंगे। इसको हमको साफ करना है बढ़िया करके। यहाँ पे इसका चार्जिंग सॉकेट है, इसको पहले हम साफ करेंगे। और ये वाला मेन बोर्ड है,
इसमें देखिए आईसी दिया गया है, सोनी है, होम होम थिएटर में जो आईसी रहता है वो वाला 2 आईसी दिया गया है इधर। मान के चलो एक तरफ से ये होम थिएटर ही है, छोटा मोटा। ठीक है, इसको पहले इसको पहले थिनर से हम इसको साफ कर लेते हैं, उसके बाद इसमें हम देखेंगे वोल्टेज जाता है या नहीं। इसको साफ कर लेते हैं बढ़िया करके। इसको थोड़ा नज़र से हम देख लेते हैं। दोस्तों ये जो बेल्ट है, यहाँ पे थोड़ा काला काला कुछ इधर दिखाई दे रहा है, तो इस बेल्ट को हम थोड़ा धीरे धीरे इसमें पतला इसका ब्लेड से हम इसको थोड़ा साफ कर लेंगे। तो इसके वजह से भी जो है ये गड़बड़ दे सकता है, तो इसको भी थोड़ा साफ कर लेते हैं। ये इसका साफ हो गया है। तो ये दोनों तो हमने इसका साफ कर लिया, ये भी बिल्कुल क्लीन कर लिया हमने। इतना सुंदर बनाया गया, इधर सीरियल नंबर है और इधर बॉस का ब्रांडिंग भी है। देखिए बॉस का ब्रांडिंग भी है। ये 100% ओरिजिनल प्रोडक्ट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए पानी जाने के कारण यहाँ पे भी मॉइस्चर जमा हो गया है। ये इधर बैठ गया। और ये जो है बैटरी का कनेक्शन है, इसको भी बैटरी मतलब ये एक्स्ट्रा बैटरी का कनेक्शन होगा, इसको बाहर से लगा लेते हैं। तो अभी इसमें जो है हम दोस्तों यहाँ पे बैटरी हम जो है इसका बैटरी जो है इसको चेक करके देखेंगे इसमें से वोल्टेज निकल रहा है या नहीं, क्योंकि इधर जो है बहुत सारा पॉइंट है, इधर कार्बन जैसा है। बैटरी इसका पूरी तरह से बैठ चुका है, इसको भी साफ कर लेते हैं। दोस्तों जो है हमने इधर बैटरी का जो कनेक्शन है, इसमें जो है हमें आउटपुट वोल्टेज, चार्जिंग पॉइंट हमको वोल्टेज कितना मिल रहा है, जो बैटरी को चार्ज करता है वो वोल्टेज कितना मिल रहा है। देखिए 16 वोल्ट इधर मिल रहा है। ठीक है, मतलब ये जो चार्जिंग पॉइंट है, ये चार्जिंग पॉइंट हमारा सही है। लेकिन ये जो बैटरी है, लगता है ये बैटरी अंदर में कुछ गड़बड़ है। तो इसको खोला कैसे जाए। देखिए इधर कोई स्क्रू भी नहीं है। तो ये जो साइड में जो पेपर लगाया है, तो इसको थोड़ा हटा के देखते हैं। इधर 2 स्क्रू है, एक भी इधर है और एक इधर है। तो ये स्क्रू खोल के देखते हैं ये अंदर में कौन सा बैटरी डाला गया है, देखते हैं। अभी जो देखिए मार्केट में मिलता है 3.7 वोल्ट का बैटरी मिलता है, लगता है यही बैटरी इसमें डाला गया है। तो इसको खोल के देखते हैं बैटरी में गड़बड़ है क्या, तो पहले कर लेते हैं। देखिए दोस्तों वही बैटरी है, मैंने बोला जो बोला था, ये खोल लिया हमने। इस बैटरी को चेक करके देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए दोस्तों यहाँ पर पानी जाने के कारण जो है बैटरी हमारा पूरा डैमेज हो गया है। बैटरी कोई काम नहीं कर रहा है। इसको पूरी तरह से बाहर निकाल करके देखते हैं कैसा सिस्टम दिया गया है। देखिए ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे चार्जिंग जो फंक्शन है पूरी तरह से ये कार्बन हो चुका है। ये देखिए अंदर में। इसको हम जो है अच्छे से पहले इसको अच्छे से साफ करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे जो चार्जिंग पॉइंट है वहाँ से इस पॉइंट में वोल्टेज आता है या नहीं। तो पहले जो है हमको इस सर्किट को यहाँ से निकालना होगा, क्योंकि बैटरी तो हमारा ये ख़राब हो गया है। ये बैटरी इधर नहीं चलेगा दोस्तों, यहाँ पे बैटरी नया लगाना होगा।
इतना सुंदर काम किया इधर। यहाँ पे कुछ लगाया गया है। इसको हम अच्छे से पहले क्लीन कर लेते हैं। देखिए कैसा हो गया इसका। इसको पहले हमको क्लीन करना होगा, उसके बाद देखते हैं काम होता है या नहीं, क्योंकि इधर पानी बहुत चला गया है। मुझे तो यकीन नहीं हो रहा ये ठीक होगा। कस्टमर का अगर नसीब ठीक है, नसीब अच्छा है, तो ये बन सकता है। तो दोस्तों देखिए, ये तो बैटरी हमारा कोई काम का नहीं रहा, ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पे जो BMS है, इसके साथ में ये BMS है। ये BMS का जो इधर IC का पॉइंट है, देखिए दोस्तों आपको अच्छे से दिखाते हैं। ये हमारा कैमरा फोकस नहीं कर रहा है। देखिए इधर ये जो IC का पॉइंट है, इधर से ये जल गया है, क्योंकि ये आईसी में पानी चला गया था, इसके कारण इधर शॉर्ट होकर के ये जल गया है। तो ये BMS तो काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे हमने एक मॉडिफाई एक लाइन निकाला है, ये एडाप्टर से ही बजा सकते हैं। ठीक है, अगर इसमें एडाप्टर लगाना है तो ये वाला जो बोर्ड है इसमें होना ही पड़ेगा। तो हमने अभी जो है एडाप्टर लगा के रखा है। देखिए इधर में जो ये जो पॉइंट है, ये सब में ऑन ऑन होगा। देखिए और होने के हमारा ऑन हो चुका है। तो यहाँ पे हम ये जो पॉइंट है यहाँ पे शॉर्ट करते हैं। यहाँ पे जब तक ये बैटरी का कनेक्शन वाला इंडिकेटर नहीं जलेगा तो ये ऑन नहीं होगा। तो ये लगा देते हैं, ये इधर हमने लगा दिया। ठीक है, तो अभी देखते हैं ये ऑन होता है या नहीं। अभी देखिए, क्योंकि ये जो BMS है, इसका IC तो आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, ये IC हमको नहीं मिलेगा। तो ये थोड़ी देर रहने के बाद यहाँ पे जो रेड कलर का इंडिकेटर जलने वाला है, उसके बाद हम आपको ऑन करके दिखाते हैं ये ऑन होता कैसे है। देखिए दोस्तों, इधर इंडिकेटर ब्लिंक कर रहा है। ठीक है, इसको हम खोल देंगे तो ये बंद हो जाएगा। ये देखिए बंद हो गया। इसको लगा देते हैं। ये देखिए, ये अभी इधर इंडिकेटर शो कर रहा था। तो यहाँ पे हम जो है, ये जो पावर बटन है इसको प्रेस करते हैं। यहाँ पे बटन को जो है प्रेस करके देखते हैं, ये ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, यहाँ पे हम टच करके देखते हैं। ये बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा। ठीक है, ये कुछ देर रहने के बाद ये जो लाइट जो है ये ब्लिंक करता है। ब्लिंक करने के बाद ये जो पॉइंट है, इसको शॉर्ट करने से, ये पावर बटन दबाने से ये ऑन होता है। देखिए ये अभी ऑन हो गया है। ये देखिए यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। यहाँ पे हम प्रेस करते हैं। ये देखिए यहाँ पे ब्लूटूथ हमारा जो डिवाइस है उसमें कनेक्ट हो गया है। ठीक है, यहाँ पे हमको इसको हम छोड़ देंगे तो बंद हो जाएगा। ये देखिए ये बंद हो गया। मतलब यहाँ पे जो है स्विचिंग कनेक्शन रहता है, ये स्विचिंग हमको कर देना होगा, तब जो है ये बजेगा। ठीक है, तो यहाँ पे स्विचिंग इस बोर्ड से आता है। ठीक है, ये बोर्ड से ये स्विचिंग आता है, लेकिन ये बोर्ड तो ख़राब हो गया। तो यहाँ पे हम एक छोटा सा कनेक्शन कर देंगे, उसके बाद देखते हैं ये कैसा कैसे होता है। देखिए
यहाँ पे एक छोटा सा जंपर लगा देते हैं। हमने जो है दोस्तों यहाँ पे बहुत कोशिश किया इसका जो बैटरी वाला जो बोर्ड है, BMS है, इसको ठीक करने के लिए। ये चलता है ही नहीं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने जो है सोल्डर लगा दिया है। ये देखिए, ये दोनों पॉइंट हमने इधर शॉर्ट कर दिया है। तो इस सर्किट को इधर लगाएंगे तब जाके ये ऑन होगा। तो ये सर्किट हमने इधर लगा दिया। अभी देखिए ये ऑन भी हो जाएगा, इधर इंडिकेटर आ जाएगा। ये देखिए ये आ गया। तो इसको अभी ऑन करते हैं। ये ऑन हो गया, ठीक है, ये ऑन हो गया। अभी इसका साउंड आपको सुनाएंगे इसको कंप्लीट फिटिंग करने के बाद, ठीक है। ये जो हमने जो मेहनत किया, ये हमारा मेहनत बेकार नहीं गया, ये चलने के काबिल हो गया है। तो ये बैटरी तो हमें नहीं मिलेगा, मतलब बैटरी मिल जाएगा दोस्तों, ये BMS नहीं मिलेगा, ठीक है। ये BMS नहीं होने के कारण ये बैटरी से नहीं चलेगा। तो देखिए यहाँ पे बैटरी जो है किस तरह का बनाया गया है, ठीक है। यहाँ पे 3 बैटरी डाला गया है। 3 बैटरी डालने के बाद जो है यहाँ पे इसमें देखते हैं आउटपुट वोल्टेज निकल रहा है या नहीं। यहाँ पे जो चार्जिंग वोल्टेज है वो निकल रहा है या नहीं, हम देखेंगे। इस तरह से देखना होगा। यहाँ पे 12 वोल्ट है। तो इसमें जो आउटपुट बैटरी का जो पॉइंट है, इसमें 12 वोल्ट निकल रहा है या नहीं। 3.4 वोल्ट, 3.2 वोल्ट, 3.2 वोल्ट, यहाँ पे 12 वोल्ट नहीं निकल रहा है, नहीं आउटपुट। ये BMS नहीं होगा दोस्तों। यहाँ पे जो बैटरी है, इसका बैटरी पैक हम बाद में बना के इसमें लगा देंगे, ठीक है। जैसे भी हो चला देंगे इसको। इसका हम अभी जो है फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद आपको साउंड सुनाते हैं एक किस तरह का इसमें साउंड है। तो पहले इसको फिटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसका जो सारा फिटिंग है वो हमने लगा लिया है, फिटिंग हो गया है। और बैटरी इसका खोल के रख दिया है, ठीक है। इस बैटरी को हम बाद में देखेंगे। तो पहले जो है आपको इसका साउंड सुनाते हैं। इसको खोलने से पहले दोस्तों, ये हमने एडेप्टर का जो कनेक्शन है इसको दे करके हमको 1-2 मिनट रखना है होता था। अभी तब भी जो है ये यहाँ पे पावर पावर जो इंडिकेटर है वो जलता था। लेकिन अभी जो है कुछ ही देर में ये एडेप्टर लगाने के साथ साथ यहाँ पे इंडिकेटर शो होता है। देखिए ये हमने इधर लगा दिया। यहाँ पे देखते रहिए। ये देखिए, ये जब भी ये कनेक्शन मिलता है तो यहाँ पे एक छोटा सा साउंड होता है, ठीक है। और ये इधर रख देते हैं। ये अभी चार्जिंग मोड में है। इसका पावर बटन ऑन करते हैं। यहाँ पे पावर बटन है, एक बार प्रेस करने से ही ऑन हो जाता है। देखिए ये ब्लूटूथ कनेक्ट भी हो गया है। तो इसका हम अभी साउंड सुनाते हैं आपको, ठीक है। इसका जो वॉल्यूम है इसको बढ़ा देते हैं। बहुत बढ़िया साउंड है इसका दोस्तों, इसका बहुत बढ़िया साउंड है। हमने इसका वॉल्यूम ज़्यादा नहीं किया है, इसका वॉल्यूम बढ़ा कर देखते हैं। दोस्तों इसका साउंड जो है बहुत क्वालिटी है इसमें, बहुत साउंड क्वालिटी इसका अच्छा है, ठीक है। ये हमने देखिए इसको किस तरह से इसको रिपेयर कर दिया है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट पे बताइएगा, ठीक है। यह बाहर का सामान है, इसको जो काम करने की जी काम करना बहुत मुश्किल का काम था, ठीक है।
इस बॉक्स का दाम 24,999 रुपये दाम है इसका।